कुछ लोग फर्स्ट फ्लोर में ज्यादा एरिया बनाने के लिए बाहर की ओर मनचाहा छज्जा निकलवा लेते हैं, जबकि अगर छज्जे की बाहर की ओर लंबाई उसकी मोटाई के 7 गुना से ज्यादा हो तो ये सेफ नहीं है। छज्जा अगर बीम के साथ बनाया गया है तो आप मैक्सिमम 4 फीट तक छज्जा दे सकते हैं। अगर आपको 4 फीट से ज्यादा का कैंटिलीवर या छज्जा बनवाना है तो उसका शेप टेपर्ड रखिए, क्योंकि इसमें एवरेज डेप्थ बढ़ जाती है और एंड पॉइंट पर डेड लोड भी कम होता है। और बनवाते टाइम इंजीनियर से सलाह जरूर लीजिए।